जय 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 जग पावनी जय ती देव सरी गंग जय शिव जटानी वासिनी अनुपम तुंग तरंग पूरे जगत में पवित्र मानी जाने वाली देवताओं के लिए भी पूजनिय हे गंगा मैया आपकी सदाही जय हो आपकी बहती और उचलती हुई तेज धाराएं अनुपम नजारा बनाती हैं भगवाल शिव की जटाओं में निवास करने वाली हे गंगा मैया आपकी जय हो। आनंद करनी गंगा महरानी जय भगीरती सुर्षरी माता कलिमल मूल दलिनी विख्याता जय जय जहानू सुता अगहननी भीश्म की माता जगजननी धवल कमल दल ममतनु साजे लखीशत शरद जंद्र छविलाजे अपने भक्तों को पापों से मुक्ति दिलाकर सुक प्रदान करने वाली नदियों की महरानी हे गंगा मैया आपकी जय हो हे महरानी माता आपकी सदा ही जय हो हे भगीरती देव लोग में प्रवाहित होने वाली जगत का पालन करने वाली आपकी सदा ही जय हो इस घोर कलियुग में सभी पापों को धोने के लिए आप विख्यात हैं हे जहानु पुत्री पापों का हरन करने वाली भीश्म पितामह को जन्म देने वाली जग जन्नी मैया आपकी जय हो हे गंगा मैया आप श्वेत कमल की पंखुडियों के समान सुन्दर है आपकी सुन्दर्ता को देख कर शरद रितु के सैक्डों चंद्रमा भी शर्मा जाते हैं आपकी सदाही जय हो वाहन मकर विमल शुची सोहे अमिया कलशकर लखी मन मोहे जडित रत्न कंचन आभूशन हिय मनी हार हरा नितम दूशन जग पावनी त्रय ताप नसावनी तरल तरंग तुंग मन भावनी जोगन पति अति पुझ्य प्रधान तिहुते प्रथम गंगा असनान आपका पवित्र वाहन मकर मच्च आपकी शोभा को बढ़ा रहा है और दूसरी योर आपके हाथों में अमरित का कलश भी आकरशित कर रहा है आपके सोने के आभुषनों में कीमती रत्न जड़े हुए हैं तथा आपके वक्ष स्थल पर मनियों का हार सभी प्रकार के दाग तथा दोशों से रहित है हे समस जगत में पवित्र तथा प्राणी मात्र के भोतिक, दैविक तथा अध्यात्मिक तापों का नाश करने वाली आपकी उचलती हुई तेज प्रवाह से बहती हुई लहरे भी मन को मोह लेती हैं जिस प्रकार देवताओं में सबसे पहले भगवान शिरी गणेश जी की पूजा होती है उसी प्रकार ही गंगामय्या सारी तीर्ट स्थलों में सबसे पहले आपके स्नान की ही मान्यता है ब्रम्ह कमंडल वासिनी देवी श्री प्रभु पदपंकज सुकसेवी साथी सहस्त्र सागर सुत्तार्यो गंगा सागर तीरत धार्यो अगम तरंग उठियो मन भावन लखी तीरत हरिद्वार सुहावन तीरत राज प्रियाग अक्षवट धरियो मातु पुनिकाशी करवट हे गंगामय्या आप भगवान शिरी ब्रम्ह जी के कमंडल में वास करने वाली हैं ब्रम्ह जी ने भगवान विश्णु के चरन धोकर जो पाने एकत्रित किया उसी का आप रूप हैं आपने ही राजा सगर के साथ हजार पुत्रों को मोक्ष प्रदान किया और गंगा सागर तीरत को अस्तित्व में लेकर आई आपकी आगे की और उठती हुई तरंगे मन को मोह लेती हैं आपके दर्शनों से ही हरिद्वार तीरत सुहावना लगता है आपने ही प्रियाग को अक्षयवट के समान अमर तथा तीर्थों का राजा होने का गोरव प्रदान किया प्रियाग में एक प्राचीन बरगत का पेड है जिसके बारे में मान्यता है कि यह कभी भी नश्ट नहीं होगा इसी लिए इसे अक्षयवट कहा जाता है उसके बाद आपने काशी की और रुख किया आपके किनारों पर अनेक तीरत स्थलों का विकास हुआ है धनी धनी सुर्सरी स्वरक की सीधी तारनी अमित पितर पद पेड़ी भागी रत तप कियो उपारा दियो ब्रम्हा तब सुर्सरी धारा जब जग जननी चलियो हहराई शंभू जटामह रहियो समाई वर्ष प्रियंत गंगा महरानी रही शंभू के जटा भुलानी देवता भी आपको स्वरक की सीधी मानते हैं ही गंगा मैया आप धन्य हैं आप पीडियों से असंतुष्ट पितरों की आत्मा को शांत करके उन्हें मुक्ती दिलाती हैं भागीरत ने ब्रह्मा जी की कठोर तपस्या की तब जाकर ब्रह्मा जी ने आपकी धारा को उनके साथ बेजा ही जगजन्नी जब आप वेग से चलने लगी तो आपके वेग को सेहना पित्वी के बसका नहीं था इसलिए भगवान शिव ने अपनी जटाओं में आपको समा लिया उस समय आप में एहनकार आ गया था क्योंकि आप स्वरग को छोड़ना नहीं चाहती थी इसलिए हे नदियों की महरानी गंगा आपको एक साल तक भगवान शिव की जटाओं में उलजकर रहना पड़ा मुनी भागीरत शंबु ही ध्यायो तब एक बूंद जटा से पायो ताते मातु भैत्रए धारा मृत्यू लोक नभ अरू पातारा गई पाताल प्रभावती नामा मंदा की नी गई गगन ललामा मृत्यू लोक जानवी सुहावनी कलीमल हरनी अगम जगपावनी भागीरत ने फिर से भगवान शिव की स्थुती की जिसके बाद भोले नाथने प्रसन होकर आपके वेग को कम करते हुए आपको अपनी जटाओं से मुक्त किया भगवान शिव की जटाओं से मुक्त होने के बाद हे गंगा मैया आप वहाँ से तीन धाराओं में बह चली जो मृत्यू लोक आकाश तथा पाताल लोक की और प्रवाहित हुई पाताल लोक में आपका नाम प्रभावती पड़ा और आकाश में मंदाकिनी पड़ा तथा मृत्यू लोक में आप जानवी के रूप में जानी गई आप कल्यूग में समस्त विश्व को पापों से मुक्त करके पवित्र करती हो धनी मैया तब महिमा भारी धरम धुरी कली कलुष कुठारी मातू प्रभवती धनी मंदाकिनी धनी सुर सरित सकलभय नासिनी पान करत निर्मल गंगाजल पावत मन इच्छित अनंतफल पूरव जन्म पुन्य जब जागत तब ही ध्यान गंगाम लागत हे मैया आपकी महिमा अप्रमपार है आप धन्य है जो इस कल्युग में धरम की धुरी बनकर पापों का विनाश करती हो हे पाताल में प्रवाहित होने वाली प्रभावती तथा आकाश में बहने वाली मंदाकिनी माता आप धन्य है सभी प्रकार के भयों को नश्ट करने वाली देवी आप धन्य है आपके पवित्र जल का पान करते ही प्राणी मात्र की हर इच्छा पूरण होती है यदि मनुष्य ने पूरव जन्म में कोई पुन्य किया हो तो उसका ध्यान आपकी भक्ती में लगता है जय पगु सुर्सरी हेतु उठाव ही तै जगी अश्व मेध फल पाव ही महापतित जिन कहुना तारे तिन तारे इक नाम तिहारे शत्यो जन्हू सेजो ध्याव ही निश्चय विष्णू लोक पदपाव ही नाम भजत अगनित अगनाशे विमल ज्यान बल बुद्धी प्रकाशे हे गंगा मैया आपकी ओर रखा गया एक एक कदम अश्व मेधियग्य के समान फल प्रदान करता है जिन महापापियों को कहीं से भी मुक्ती नहीं मिलती ऐसे महापापी भी आपके नाम का सहारा लेकर अमर्ता को पा गए सैक्णो योजंदूरी से भी जो आपका ध्यान लगाता है उसकी भगवान विश्णु के लोक में जगा निश्चित है अर्थात उसे स्वरग की प्राप्ती होती है और मोक्ष मिलता है हे गंगा मैया आप में इतनी शक्ती है कि आपके नाम का भजन करने से अंगिनत पापों का नाश हो जाता है अज्यानता का अंधेरा दूर होकर पवित्र ग्यान तथा बल बुध्धी से मन प्रकाशित हो जाता है जिमीधन मूल धरम अरुदाना धरम मूल गंगाचल पाना तबगुन गुणन करत दुख भाजत ग्रिह ग्रिह संपती सुमती विराजत गंगही नेम सहित नित ध्यावत दुर्जन हू सज्जन पदपावत बुध्धी हीन विद्याबल पावे रोगी रोग मुक्तज हो जा जिसके लिए धरम और दान ही धन संपत्ती हैं अर्थात जो मनुष्य धरम तथा दान में आस्था रखते हैं उनके लिए गंगाचल का पान करना भी धरम के समान है आपके पवित्र जल को ग्रहन करके जब आपका गुणगान किया जाता है तो सारे दुख दर्द भागने ल राजमान होती है गंगा मैया को जो नियम सहित ध्याता है अर्थात उनका ध्यान लगाता है तो बुरे से बुरे मनुष्य को भी अच्छापद मिल जाता है बुद्धी ही इन मनुष्य विद्या को पा लेते हैं और रोगी रोग से मुक्त हो जाते हैं गंगा गंगा जो नर कह ही, भूखा नंगा कब हो नरही, निक्सत ही मुख गंगा माई, श्रवन दाबियम चलही पराई, महा अगिन अधमन कह तारे, भै नरका के बंद किवारे, जो नर जपी गंगशत नामा, सकल सिध्धि पूरण हवे कामा, गंगा जी के नाम को जो लोग जबते रहते हैं, वह कभी भी भूखे या वस्तरही नहीं रहते, यदि अंतिम समय में भी किसी के मुख से गंगा मैया का पावन नाम निकलता है, तो यमराज भी अपने कान दबोज कर वहां से परे चले जाते हैं, जिन अधम पापियों के लिए नरक तक के दर्वाजे बंद थे, ऐसे ऐसे पापी भी गंगा मैया के नाम के सहारे भवसागर से पार हो गए, जिसने भी गंगा मैया के सो नामों को जपा, उसके सारी काम, सारी सिधियां पूरण हुई, सब सुख भोग परंपद पावही, आवा गमन रहित है जावही, धनी मैया सुर्सरी सुख दैनी, धनी धनी तीरत राजत्रिवेणी, ककरा ग्राम रिशी तुरवासा, सुन्दर दास गंगा कर दासा, जो यह पढ़े गंगा चालीसा, मिली भक्ती अविरल वागीसा, गंगा मैया का नाम जपने वाले, सभी मनुष्य, सारे सुख भोग कर परंपद को पा जाते हैं, तथा जीवन मृत्यू के चक्र से, उनका पीछा छूट जाता है, सुख दात्री गंगा मैया, आप धन्य हैं, हे तीरत राजत्रिवेनी, आप धन्य हैं, दुर्वासा रिशी के ककरा गाउं का निवासी, सुन्दर दास भी, गंगा मैया का भक्त है, जो मनुष्य गंगा चानिसा का पाट करते हैं, उन्हें आपकी भक्ती प्राप्थ होती है, तथा निरंतर आपका आशिर्वाद मिलता रहता है, हे गंगा मैया, आपकी जय हो, आपकी सदाही जय हो, नित नए सुकसंपती लहें, धरे गंगा का ध्यान, अंत समाई सुर्पुर्वसल, सदर बैठी विमान, सम्वत भुजनब दिशी, राम जन्म दिन चैत्र, पूरण चालिसा किया, हरी भक्तन हित नेत्र, जो गंगा मैया का ध्यान धरते हैं, उन्हें हर रोज, नई खुशियां, तथा संपत्ती प्राप्त होती है, वह अंतिम समय में भी, आदर पूरवक, विमान में बैठ कर, देवलोक में निवास करते हैं, यह चालिसा, भक्तों के कल्यान के लिए, सम्वत भुजनब दिशी, अर्थात, विक शुकलपक्ष की नवमी को समपन हुआ, इस दिन भगवान शिरीराम का जन्मदिवस मनाया जाता है, इसलिए चैत्रमास के शुकलपक्ष की नवमी को, इस चालिसा को लिखने का कारिफ पूरण हुआ, बोलो गंगामया की चाये, यदि आपको गंगा-चालिसा का तो कमेंट बॉक्स में जय गंगा मैया लिखना ना भूले आप सभी का हार्दिक धन्यवाद जय गंगा मैया